अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। हमारे पास ये बड़ी ज़बरदस्त क्वालिटी में रिमोट कंट्रोल फाइटर जेट है, जिसकी क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है, रिचार्जेबल है, फ्लाइंग स्टंट मोड के ऑप्शन हैं इसके अंदर। प्राइस आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मुनासिब है। छोटी सी वीडियो है, वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा ताकि आप इसकी क्वालिटी को जान सकें। इसमें जल्दी से बैटरी को ऐड कर लेते हैं। रिमोट इसका बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, बैकअप इसका बहुत अच्छा है। आपसे मिलते हैं वीडियो के एंड में। प्राइस आप लोगों के लिए सिर्फ और सिर्फ इसकी 3500 रुपये है। तो जल्दी से ऑनलाइन ऑर्डर करने के लिए हमें कमेंट में बता सकते हैं। ये आप चेक करें कितनी ज़बरदस्त क्वालिटी है। लाइट्स होती हैं इसमें मल्टीपल, और इसका कंट्रोल बहुत ज़बरदस्त है। रिमोट में नॉर्मलिस्टिक सेल डलते हैं 3, जो कि एसी के रिमोट में डलते हैं वो नॉर्मलिस्टिक सेल होते हैं। ये देखिए, आपने सिंपली इसमें सेलों को ऐड करना है, देन आप इसको यूज़ कर सकते हैं। यूज़ इसका बहुत ज़्यादा आसान है। जस्ट आपने बटन प्रेस करके इसको ऑन करना है। ऑन करने के बाद आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। एंजॉय दिस वीडियो। आपसे वीडियो के अंत मिलते हैं।